AWM भैया जी, ई वाला बंदूक सिर्फ मेरे लिए ही बना है। काहे कि ई बंदूक से हम S12 के वाला को दौड़ा दौड़ा कर मारते हैं और सीधा हेड पर मारते हैं। देखिए कैसा लगा ये वाला शॉट, बताइए। मजा आया। अरे वो शॉट तो कुछ नहीं है भैया जी, आगे देखिए क्या क्या होता है। देखिए ई वाला शॉट देखकर तो आप हमको हैकुर समझिएगा, लेकिन हैकुर ई वाला शॉट नहीं देखकर समझे ना तो भैया देखिए, सबसे पहले तो हम इस बंदे को मार देते हैं क्योंकि ये है एशिया का नंबर 1 हैकुर, ठीक है। तो इस हैकुर को मारने के बाद भैया जो हम इधर के साइड आते हैं और इस वाले बंदे को देखिए कितना गंदा बजाते हैं। और भाई साहब इस बंदे को इतना गंदा मारेंगे ना भाई साहब, आप भी क्यों उठे कि तुम तो अल्ट्रा लीजेंडरी हैकर हो भाई साहब, अल्ट्रा लीजेंडरी। देखिए एक होता है हैकुर और दूसरा होता है अल्ट्रा लीजेंडरी हैकुर और दूसरा होता है और तीसरा होता है पीरो प्लेयर। और भाई वो पीरो प्लेयर हम हैं।